कई बार ऐसे अचानक बैठे बैठे अचानक ही हिचकी शुरू हो जाती है। कई कोशिशों के बाद भी ये हिचकी रुकती ही नहीं। कई बार तो समझ में ही नहीं आता ये हिचकी शुरू हुई क्यों हुई है। कई लोगों का मानना है कि जब आपको कोई याद करता है तब आपको हिचकियां शुरू हो जाती हैं। लेकिन क्या वाकई में ये इस बात में सच्चाई है या फिर इसके पीछे कुछ और ही कारण है? चलिए बताते हैं क्या है आपको हिचकी आने का कारण और कैसे इससे आप छुटकारा पा सकते हैं। हिचकी आने के कुछ ये कारण हो सकते हैं, जैसे बहुत जल्दी जल्दी खाना खाना या पीना, ज्यादा खाना खाना, स्ट्रेस, डर, गर्दन में तनाव, बहुत गर्म या बहुत ठंडा ड्रिंक। अब इससे कैसे छुटकारा पाया जा सकता है? बर्फ के पानी से 1 मिनट तक गरारे करें। ठंडा पानी आपके डायफ्राम में किसी भी जलन को शांत करने में मदद करता है। इसके अलावा बर्फ के एक छोटे से टुकड़े को चूसें। साथ ही पेपर बैग में धीरे धीरे सांस लेने से भी आपको हिचकी से छुटकारा मिल सकता है। दरअसल इससे आपके फेफड़ों में कार्बन डाइऑक्साइड को बढ़ाता है, जिससे आपका डायफ्राम शिथिल हो जाता है। अपनी सांस को थोड़ी देर के लिए रोक लें। ऐसा करने से कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर को बढ़ाने में भी मदद मिलती है। और अगर बार बार आपको हिचकी आ रही है तो कम मात्रा में भोजन करें।